मंडी बहाउद्दीन रसूल बैराज के मुकाम पर ट्रक ड्राइवर्स को रेस लगाना महंगा पड़ गया। ट्रक बेकाबू होकर रसूल बैराज की नहर में जा गिरा। ड्राइवर समेत 2 मजदूर डूबकर जाँ बहक। रेस्क्यू का लापता अफराद की तलाश के लिए ऑपरेशन जारी। हेड रसूल बैराज के करीब 2 ट्रक जो के कोयला ला रहे थे, दोनों ने आपस में रेस लगा दी। जो ही बैराज पर पहुंचे तो एक ट्रक बेकाबू होकर नहर में जा गिरा। जराये के मुताबिक ट्रक में ड्राइवर समेत 2 मजदूर सवार थे जो कि कोयला लेकर मंडी बहाउद्दीन जा रहे थे। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू ने अपनी मौका पर पहुंचकर मुकामी लोगों के हमरा डूबने वालों की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी कर दिया।